ओहो हो, लायन, इतना प्यारा लायन। वाओ, क्या धाड़ रहा है, इसकी धाड़ भी बहुत अलग है सबसे। ओहो हो, ये क्या, वाह, क्या किक मारी है लायन ने। और ये क्या, पर्पल लायन, आगे से निकला है रेड बॉक्स के अंदर से पर्पल लायन। वाह, OMG, ये क्या, एलिफेंट, मिक्सचर एलिफेंट भाइयों, मिक्सचर एलिफेंट। वाओ, वाओ, वेल डन, बहुत खूबसूरत। ओहो हो, एलिफेंट ने बहुत तगड़ा जंप मारा है, बहुत प्यारा जंप। तो इसमें से क्या निकलेगा? ओह माय गॉड, एलिफेंट, आगे से भी निकला है एलिफेंट। ओहो हो, ये क्या, थोड़ा सा ग्लिच आया दोस्तों, ग्लिच आया है। लेकिन ज़ेब्रा, ज़ेब्रा ने बखूबी अच्छे से अपना वो खोला दरवाज़ा और गुजर गया पानी के अंदर से। ज़ेब्रा ने कहा रुको, अभी मैं भी आता हूँ अपने दोस्त को छुड़ाने के लिए। तो देखते हैं क्या निकलता है आगे से। ओ, ब्लू ज़ेब्रा, आसमानी ज़ेब्रा, वाओ, वेल डन। ओहो, वाओ। लास्ट में है हमारे पास बेरी, रीच। पहले रीच ने अपनी धार दिखाई। वाह, ओहो, अरे यार आगे चलो, इतना टाइम वेस्ट ना करो, फुर्ती दिखाओ अपनी। ओह ओह, ये क्या किया इसने, लेकिन जो भी किया, ओहो हो। बेरी ने दरवाजा, ओहो, आगे से बिल्कुल सेम टू सेम दूसरा बेरी निकला। इस बेरी में फर्क भी नहीं। वाओ, वाओ, अमेजिंग।